Good evening, everyone. I hope you all are doing well. So sorry for the delay. I was like editing something. Okay. So here we are. We are going to see the Indian National Movement, and we started it yesterday. We saw the formation of Indian National Congress yesterday and politics of association, if you remember. Okay. Landholders Society. Okay. Then Indian Association. We talked about that, isn't it? So I hope that you are revising that, and today we are going to discuss about a bit complicated thing which was there in our Indian history. That was the Swadeshi movement. And why I am saying that it was complicated, because the repercussions of that Swadeshi movement can be seen in nowadays society as well. Okay, so here I am, Suraj Kumar Gupta, and I am taking you back in the past with me. Alright, so I guess you all are ready. And in between, if you have any questions, you can ask, you know that. Okay. But before starting, I want to tell you that what is important in that Indian National Movement, what you have to focus about. Okay. Like, not NTSE. If you are preparing for any kind of any sort of examination, you are required to learn these particular concepts in order to get the questions correct. Okay. So the movement, what was the movement like, which movement is this? Okay, you can say easily that it was the Dandi March. Okay, and Dandi March was basically the civil disobedience movement, isn't it? Then when it happened? Okay, so you must know that Dandi March happened in which year? Civil disobedience movement happened in which year? Anyone with answer? Kisi ko bhai answer pata hai to batao. Dandi March in 1920. Okay. So, फिर non-corporation movement कब हुआ था? Vaidish and Abhishek are absolutely true. It was on 1930. तुम लोग पता नहीं किस hangover में हुआ तो लंड वेंकट. Okay. So, you should know the starting dates. Okay. At least जो गांधी जी ने movements किए थे वो तो पता रखना ही चाहिए. ठीक है तुम लोगों को. Yeah, you came up Kavya with a like elaborated date, okay, जो आपने शायद कहीं से देखी होगी अब तक. It fine. Then where it happened? So Dandi March, by name it's clear that Dandi में हुआ था. ठीक है, मतलब साबरमती में start हुआ था और ये Dandi तक march करते हुए गए थे. तो ऐसे ही different movements कहाँ कहाँ start हुए, you should know about that. All right. That for example, like Swadeshi movement, okay, it started in Bengal, but whether it had an all India impact or not, okay, civil disobedience movement, it started at Sabarmati in Ahmedabad, okay, but it had an all India impact or not, that you have to focus about. Got that? And who were the leaders of those particular movements, and what was the level of participation of the masses, okay, whether it was confined to the peasants, whether it was confined to the factory workers or the mill workers or the zamindars only, you have to focus about that. Got it? Any queries, any questions till now? Any queries, any questions? Kisi ke dimag mein hai to pooch sakte ho, theek hai? And then you have to know about like what was the reason for the movement to be initiated. Kyun, kis wajah se, kis karan se. Like koi bhi movement jab start hota hai, there are causes behind that. Okay. As I told you that every movement, every revolution, okay, everything is having four kind of reasons. Okay. First is socio-cultural, second is economical, third is political. ठीक है? तो किसी ना किसी वजह से कोई भी movement start हुआ होता है, तो वो आपको focus करना है. Like local grievances, economic, political, socio-cultural, etc., etc. Okay. How the program was conceived, you should know. Like the forms of protest, strike, non-cooperation, or any other forms, you have to focus about. Okay. Why the movement failed? Because most of the movement in Indian history were failed. Okay. So what was the reason of failure? Due to bad leadership, due to British suppression, or any other. So aapko kya karna hai? Ab jitne bhi movements hum log banayenge, theek hai? You make a, you can say, ek aise table bana lena, theek hai? एक क्वेश्चन एयर टाइप. ठीक है, तो जैसे यहां पे ऊपर आपको ये सारे क्वेश्चन लिख देते देने कि व्हेन इट हैपेंड, वेयर इट हैपेंड, हु वर द लीडर्स. ओके, ये सारी जो बातें हैं जो मैंने क्वेश्चन एयर टाइप पूछा है. अब जैसे आपने लिया नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट, ठीक है, इट स्टार्टेड लाइक व्हेन इट स्टार्टेड एट 1930, यू नो दैट. ओके, व्हेन एंड वेयर इट स्टार्टेड एट साबरमती, हु स्टार्टेड इट, इट स्टार्टेड एम के गांधी स्टार्टेड इट. ओके, then what was the level of participation, it was at the national level. Okay, and then what was the reason for the movement to be initiated, it was the
सॉल्ट लॉज, ओके, सॉल्ट लॉज थे और सॉल्ट इज अ स्टेपल डाइट ऑफ इंडियन फूड, ठीक है, दैट वॉज मेड एन एजेंडा ड्यूरिंग दैट मोमेंट, ठीक है. और उसके बाद हाउ द प्रोग्राम वॉज कंसीव्ड, ओके, इट वॉज लाइक नॉन कॉरपोरेशन टोटली, ओके, एंड वाई इट वॉज फेल्ड. तो इस तरह का आपको क्वेश्चनेयर बनाना है, ठीक है. वैदिश, डांडी मार्च वॉज लाइक, देखो गांधी जी के जितने भी मूवमेंट थे ना, उसको आप क्लासीफाई कर सकते हो तीन तरीके से, ओके. फर्स्ट वॉज लाइक द नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट, ठीक है, जो हुआ था आपका 1919 में, ठीक है, बेसिकली 1920 से ये नेशनल लेवल पे लॉन्च हुआ था. देन वी हैड सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, ओके, इट वाज ऑन 1930, ठीक है. देन इट वाज द क्विट इंडिया मूवमेंट, इट स्टार्टेड एट 1942, ओके. देन आफ्टर 1930, आफ्टर द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, इन 1934 गांधी स्टार्टेड इंडिविजुअल सत्याग्रह एज वेल. ओके, वी विल डू अ सेपरेट लेसन अबाउट गांधी, ओके, डोंट वरी अबाउट इट. सो इंडिविजुअल सत्याग्रह वॉज डन बाय गांधी. गॉट दैट? एनी क्वेश्चन टिल नाउ? एनी वन वॉन्ट्स टू आस्क एनी क्वेश्चन, यू कैन आस्क. देन वी विल बिगिन. ओके, सो कमिंग टू अभिषेक गिरीश सिंह, सर बट एक्चुअली ओनली बाय नॉन वायलेंस वी कुड हैव अचीव्ड फ्रीडम, राइट? यस, बाय नॉन वायलेंस वी डिडंट अचीव फ्रीडम. एक्चुअली यू नो हिस्ट्री इज ऑलवेज रिटन बाय द पर्सन्स, हिस्ट्री इज ऑलवेज रिटन बाय द पर्सन हु आर द विनर्स, ओके. सो कांग्रेस वॉज द विनर, सो बेसिकली द सपोर्टर्स ऑफ कांग्रेस रोट द हिस्ट्री. सो दैट्स वाई यू सी गांधी एंड नेहरू एवरीवेयर प्रिवेलेंट, ओके. सब इन मार्क्सिस्ट हिस्ट्री, इफ यू गो बाय एनी मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन, ओके, लाइक यू कैन सी दैट, लाइक देर इज अ बुक कॉल्ड एज प्लासी टू पार्टीशन, ओके, इट इज रिटन बाय अ मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन, ओके, शेखर बंदोपाध्याय, आई वॉज फॉरगेटिंग हिज नेम, ओके. तो शेखर बंदोपाध्याय गेव वेरी मच वेटेज टू एम एन रॉय, मानवेंद्रनाथ रॉय, हु वॉज द फर्स्ट कॉम्युनिस्ट लीडर एंड द फाउंडर ऑफ कॉम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, ओके. सो ऐसे ही जो हिस्ट्री लिखता है, ठीक है, अभी जैसे कल को मान लो आरएसएस या विश्व हिंदू परिषद वाले अगर हिस्ट्री लिखते हैं, ठीक है, जैसे कि अभी बात चल रही है, सो दे विल ग्लोरीफाई द हिंदू रूलर्स. गॉट दैट? या वैदिश इज एब्सोल्युटली ट्रू. द रॉयल इंडियन नेवल म्यूटिनी वॉज प्रेटी मच रिस्पॉन्सिबल फॉर द ब्रिटिशर्स टू लीव अवर कंट्री. गॉट दैट? बट अभी बुक के हिसाब से यही समझो कि हमें नॉन वायलेंस से हिस्ट्री, मतलब हिस्ट्री में हमें नॉन वायलेंस तरीकों से, नॉन वायलेंट तरीकों से ही हमें आजादी मिली है, ठीक है. एवरी थिंग एल्स वॉज यूजलेस, दैट्स वॉट द गवर्नमेंट वॉन्ट यू टू स्टडी, ओके. सो डू दैट. सो कमिंग टू द पार्टीशन ऑफ बंगाल एंड द स्वदेशी मूवमेंट, ओके, फ्रॉम 1905 टू 1908, ओके, आई विल ट्राई माई बेस्ट टू बी सेक्युलर, बट इन सम पर्टिकुलर टाइम्स आई कैन गो लाइक नॉन सेक्युलर, सो डोंट माइंड अबाउट इट, ओके, बिकॉज दिस इज वेरी कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक टू टीच. नाउ कमिंग टू द बैकग्राउंड ऑफ दैट स्वदेशी मूवमेंट, ओके. सो गवर्नमेंट्स डिसीजन, ओके, एज आई टोल्ड यू दैट कर्नल कर्जन, सॉरी नॉट कर्नल, लॉर्ड कर्जन, हु वॉज द, यू कैन से द मास्टर माइंड ऑफ डिवाइड एंड रूल पॉलिसी इन इंडिया, ओके, ही सेड, ही गेव अ डिसीजन दैट बंगाल शुड बी पार्टीशन, ओके, ही गेव दैट डिसीजन इन 1903. एंड एज यू नो दैट कर्जन वॉज अ पर्सन हु वॉज वेरी मच इन टू रिफॉर्म द इंडियन सोसाइटी, ओके. सो ही ब्रॉट सम पुलिस रिफॉर्म्स, ही ब्रॉट मैनी रिफॉर्म्स इन इंडिया, ओके. सो हेयर यू कैन सी दैट ही इज सेइंग लॉर्ड कर्जन नाम है मेरा, आई वॉज द वन हु पार्टीशन बंगाल, याद रखना, ओके, यू शुड रिमेंबर इट. ऑल राइट, देन पार्टीशन ऑफ बंगाल वॉज ऑफिशियली अनाउंस्ड इन ऑन 20th जुलाई ऑफ 1905, ओके. एज अ रिजल्ट एंटी पार्टीशन मूवमेंट स्टार्टेड फॉर श्योर, ओके. सो हेयर यू कैन से सुरेंद्र नाथ बनर्जी इज सेइंग हरगिज नहीं, बंगाल नहीं टूटने देंगे, आंदोलन करो, ओके. सो लीडर्स पीपल दे स्टार्टेड टू अपोज द ब्रिटिश डिसीजन टू पार्टीशन बंगाल. बेसिकली यू कैन सी वॉट वॉज द रीजन बिहाइंड लाइक पार्टीशनिंग ऑफ बंगाल. ब्रिटिशर्स
कैप्चर्ड बंगाल फॉर द फर्स्ट ओके, सबसे पहले प्लासी जीत के उन्होंने बंगाल को कैप्चर किया था. सो बंगाल हैविंग टू फैक्शंस ओके, वन वॉज लाइक द वेस्टर्न पोर्शन ऑफ हुगली एंड वन वॉज लाइक ईस्टर्न पोर्शन ऑफ हुगली. दिस पर्टिकुलर पोर्शन इज नाउ इट इज लाइक बांग्लादेश एंड नॉर्थ ईस्ट ओके, दिस पोर्शन वॉज वेस्ट बंगाल एंड उड़ीसा ओके. सो इन दिस पोर्शन ओके मोस्ट ऑफ द लाइक फैक्ट्रीज वर देयर ओके, लाइक जूट फैक्ट्री एंड सिल्क फैक्ट्रीज वर देयर वेयर द फाइनल प्रोसेसिंग ऑफ मैन्युफैक्चरिंग यूज टू हैपन. एंड इन द ईस्टर्न पोर्शन ओके इट वॉज अ प्लेस वेयर द मुस्लिम पॉपुलेशन वॉज डोमिनेटिंग ओके. सो मुस्लिम्स वर बेसिकली इफ यू कैन सी दैट हेयर इन दिस ईस्टर्न बंगाल पोर्शन द मुस्लिम वॉज प्रोड्यूसिंग द रॉ मेटेरियल ओके, दे वर प्रोड्यूसिंग जूट एंड ऑल द फैक्ट्री ओनर्स वर हिंदू ओके, दे वर इन द वेस्ट. सो द ब्रिटिशर्स वॉट दे वॉन्टेड टू क्रिएट अ रिफ्ट बिटवीन द फैक्ट्री ओनर्स एंड बिटवीन द लेबरर्स और द पीजेंट्स ओके, बिकॉज सोशलिज्म वॉज गेटिंग वेरी मच पॉपुलराइज ड्यूरिंग दैट टाइम. कार्ल मार्क्स आइडियल्स ठीक है, रशियन रिवोल्यूशन की भी तैयारी चल रही थी 1905 में ठीक है, तो उस टाइम पे सोशलिज्म पूरी दुनिया में एक हॉट टॉपिक चल रहा था. तो सोशलिज्म की बात करते हुए दे वॉन्टेड टू क्रिएट अ रिफ्ट बिटवीन द मिल ओनर्स एंड द पीजेंट्स, गॉट इट? या बेसिकली देयर एक्सक्यूज वॉज लाइक दैट, बट दिस वॉज द एक्चुअल रीजन ऑफ कर्जन, कि कर्जन क्यों चाहता था कि ऐसा हो. गेटिंग इट? सो बाय डूइंग दैट दे वॉन्टेड टू क्रिएट अ रिफ्ट बिटवीन द हिंदूज एंड द मुस्लिम्स ओके, एंड लाइक दिस मूवमेंट कुडंट डू दैट, बट लेटर ऑन इट हैपेंड ओके. सो हेयर यू कैन सी दैट दिस वॉज द पर्टिकुलर रीजन ओके, दिस इज द ईस्ट बंगाल, दिस इज द वेस्ट बंगाल ओके, एंड हेयर मोस्ट ऑफ द फैक्ट्रीज वर देयर एंड हेयर मोस्ट ऑफ द लाइक लैंड और यू कैन से द रॉ मटेरियल सप्लाई यूज टू कम फ्रॉम देयर. सो ये मैप से आपको बहुत कुछ क्लियर हो गया होगा ठीक है. सो दिस वॉज एंटायर बंगाल. सो वॉट वॉज द ऑफिशियल रीजन गिवन बाय द गवर्नमेंट एज आकाश सेड ओके. सो हेयर यू कैन सी कर्नल कर्जन इज सेइंग दैट यार बहुत बड़ा स्टेट है, इफ वी डिवाइडेड देन वी विल डू गुड गवर्नेंस ओके लॉल. सो यू कैन सी दैट ही हिमसेल्फ न्यू दैट इट वॉज नथिंग बट द सेम थिंग ओनली ओके. सो बंगाल वॉज हैविंग अ पॉपुलेशन ऑफ 78 million एंड दे वर सेइंग दैट इट इज टू बिग टू बी एडमिनिस्टर्ड. सो द रियल रीजन आई टोल्ड यू ओके. सो हेयर यू कैन सी सुरेंद्रनाथ बनर्जी इज सेइंग दैट अ स्मॉल स्टेट्स क्या उससे विकास होगा, देन अगेन ही इज सेइंग लॉल ओके. सो कर्जन्स रीजन फॉर पार्टीशन ऑफ बंगाल वॉज टू इम्प्रूव द एडमिनिस्ट्रेशन बिकॉज अकॉर्डिंग टू हिम बंगाल वॉज टू बिग, इट वॉज अ लार्ज एरिया टू बी एडमिनिस्टर्ड, हैंस इट शुड बी सेपरेटेड इंटू स्मॉलर एरियाज. बट आई टोल्ड यू द रियल रीजन ओके, वॉट वॉज द रियल रीजन? द रियल रीजन वॉज टू वीकन अप द बंगाल ओके एंड द नेशनलिस्ट फोर्सेज ओवर देयर, बिकॉज बंगाल वॉज द नर्व सेंटर ऑफ इंडियन नेशनलिज्म. हियर यू कैन सी दैट मोस्ट ऑफ द लीडर्स, जैसे कल भी आप बात कर रहे थे कि ज्यादातर टैगोर हो गए ठीक है, फिर सुरेंद्रनाथ बैनर्जी, व्योमेश चंद्र बैनर्जी ठीक है, बोनर्जी ठीक है, दे वर मोस्टली बंगालीज. सो यू हैड अ क्वेश्चन दैट वाई द बंगालीज आर ओनली द लीडर्स ऑफ नेशनलिज्म. सो बंगाल वॉज बेसिकली द नर्व सेंटर ऑफ इंडियन नेशनलिज्म. Nationalism's root were very much deepened into the land of Bengal, okay, and it was very much imbibed in the Bengali culture, okay. And the Britishers wanted to cut the root of revolution so that the tree should fall, okay, and they were trying their best to do so. So they wanted to divide the Bengalis, but how they can divide it, okay, on the basis of language firstly, okay, by reducing the Bengali speakers to a minority in Bengal, okay. And how? By joining the Hindi speaking areas into Bengal, okay, like Bihar, like Odisha, okay. So Bengal had a population of 17 million and Colonel did his mathematics that Hindi and Odia speaking, Hindi basically it was like Biharis. So they used to speak three languages which were the, you can say, sub languages of Hindi. One was Avadhi, okay, one was Ardh Magadhi. And the third was the very popular Bhojpuri. Okay. But these were the three languages. They were the sub languages of Hindi and Odia was there. Odia is basically nothing but Bengali only. Bengali jaisi hoti hai bahut kuch, theek hai? So they wanted to do that.
एंड ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन. एक तो लैंग्वेज के बेसिस पे आप लोगों को डिवाइड कर सकते हो, एक रिलीजन के बेसिस पे डिवाइड कर सकते हो. ओके, सो वेस्टर्न हाफ वॉज टू बी अ हिंदू मेजोरिटी एरिया एंड द ईस्टर्न हाफ टू बी द मुस्लिम मेजोरिटी एरिया. सो दे वॉन्टेड टू लाइक हियर यू कैन सी दैट गॉट अ डू समथिंग अबाउट दिस बंगाली नेशनलिस्ट. सो वॉट वी कैन डू, वी कैन डू हिंदू मुस्लिम. एंड राइट नाउ वेन एवर एनी इश्यू कम्स इन इंडिया, वॉट इज द सॉल्यूशन बाय द पॉलिटिकल लीडर्स? They start doing that like Hindu Muslimization of that particular issue, isn't it? Any questions, any queries till now? किसी के दिमाग में पूछ लो. Okay, no questions. So let's move ahead. So an anti-partition campaign started by the moderates. Okay, who were the moderates? Like Surendranath Banerjee, K.K. Mitra, पृथ्वीचंद्र रे. ओके, दे स्टार्टेड लाइक यू कैन से एंटी पार्टीशन कैंपेन. ओके, सो हेयर यू कैन सी सुरेंद्रनाथ बनर्जी इज लाइक बीइंग अ लीडर एंड सेइंग हम प्रोटेस्ट करेंगे. ओके, सो मेथड अडॉप्टेड, जैसे आपको मॉडरेट्स का मेथड पता था, साइन अवर पेटिशन. ओके, चेंज डॉट ओ आर जी उस टाइम नहीं होता था, ठीक है? तो इसलिए चेंज डॉट ओ आर जी का काम क्या करते थे, ये पैम्पलेट बना के छाप देते थे. जैसे आपके स्कूल के बाहर एग्जाम्स के बाद खड़े रहते ना, अलग अलग कोचिंग के पैम्पलेट लिए कि ज्वाइन अवर कोचिंग, ज्वाइन अवर कोचिंग. तो इस तरह से ये लोग पेटिशंस लिए खड़े रहते थे कि साइन इट. ओके, श्रीहर्ष सिंह, आर अवधि एंड अर्धमगधी स्टिल इन यूज? श्रीहर्ष, रामायण देख रहे हो ना, तो रामायण की स्टार्टिंग में जो गाना आता है, मंगल भवन मंगल हारी रघुकुल दशरथ, ठीक है? तो बेसिकली दैट इज अवधि ओनली, ठीक है? तुलसीदास रोट हिज रामचरित मानस बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ टू लैंग्वेजेस, अवधि एंड अर्धमगधि, ठीक है? तो इफ यू कैन अंडरस्टैंड दैट पर्टिकुलर थिंग, ओके, इफ यू आर हैविंग हिंदी इन योर क्लास 10, ठीक है, आपका राम लक्ष्मण परशुराम संवाद करके एक हिंदी कोर्स ए का सीबीएसई का चैप्टर भी है, ठीक है? फिर तुलसीदास का, सूरदास की एक वो है उधो वाली पोयम, ठीक है? बेसिकली दैट इज ऑल्सो अर्धमगधि, ठीक है? Then like the methodology adopted by them was the public meeting, memorandum and propaganda through pamphlets such as newspaper. Newspaper kaun kaun se the? Write it down. Okay, if you are having any source to write, please write it down. Hitabdi by Dujendranath Tagore, Sanjeevani by K.K. Mitra and Bengali by S.N. Banerjee. And Bengali was the newspaper, okay, which was not in Bengali, okay, it was in English. This is something which you should keep in mind. So, Hitabdi by Dvijendranath Tagore, Sanjeevani by K.K. Mitra and Bengali by Surendranath Banerjee. Okay. Change.org, it's a website, nothing else. Okay. So, government announced the partition of Bengal in July 1905. What happened in 7th of August 1905? Here you can see that... लाइक एवरी वेयर लाइक देवर सेइंग की खादी पहनो, ठीक है, अहिंसा जाओ, दारू छोड़ो, ठीक है? लाइक दिस पैम्पलेट वॉज देयर इन गुजराती, ठीक है? तो इस तरह के कैंपेन हर जगह होते थे कि मतलब स्टॉप ड्रिंकिंग लीकर, ओके, पिकेट एवरी थिंग विच इज ब्रिटिश, ओके, वियर खादी. सो पैसेज ऑफ बॉयकॉट रेजोल्यूशन हैपेंड. ओके, मैसिव मीटिंग वॉज हेल्ड इन कैलकाटा टाउन हॉल. ओके, एंड फॉर्मल प्रोक्लेमेशन ऑफ द स्वदेशी मूवमेंट स्टार्टेड. So here you can say S.N. Banerjee said that now we should boycott everything. On 16th October 1905, it was a day of partition, how it all started. Okay, it was observed as a day of mourning, not mourning, it was mourning. Okay, like people were shouting, people were not liking it, okay, throughout Bengal. So people fasted and bathed in Ganga. Here you can see even Arvind Kejriwal is bathing, okay, in Ganga. They walked barefoot, okay, in procession, and they started singing Vande Mataram. People, here you can see, tied rakhis on each other's hand as a symbol of unity, okay. Then Surendranath Banerjee and Anand Mohan Bose, they addressed huge gatherings so that they should make more and more people aware about what the Britishers are doing with us. Got it? So, did the movement spread to other parts of the country? Now this question, like I told you, you should make a table, okay, in which you should write all these things, okay. So, partially yes, but there were many, where and like any leaders associated with it, okay. So, this is the question.
सो या पूना एंड बॉम्बे अंडर बाल गंगाधर तिलक, ओके, पंजाब अंडर लाला लाजपत राय एंड अजीत सिंह. हु वॉज अजीत सिंह? अजीत सिंह वॉज द फादर ऑफ किशन सिंह, ओके, एंड किशन सिंह वॉज द फादर ऑफ भगत सिंह. सो बेसिकली अजीत सिंह वॉज द ग्रैंड फादर ऑफ भगत सिंह. सो हेयर यू कैन सी दैट लाइक द सीड्स ऑफ रिवोल्यूशन वॉज ऑलरेडी देयर इन द फैमिली ट्री ऑफ भगत सिंह. ओके, सो स्वदेशी मूवमेंट वॉज लेड इन पंजाब बाय सरदार अजीत सिंह एंड लाला लाजपत राय. ओके, एंड दिल्ली अंडर सैयद हैदर रजा. ओके, एंड ऑन एट मद्रास अंडर चिदंबरम पिल्लई. ओके, सो हियर यू कैन राइट द नेम्स ऑफ द लीडर्स हु वर देयर, ओके, एट डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस लाइक इन बॉम्बे एंड पूना इन पंजाब एंड दिल्ली एंड इन मद्रास. सो दिस मूवमेंट फॉर द फर्स्ट टाइम इट स्प्रेडेड थ्रू आउट द कंट्री. एनी क्वेश्चन टिल नाउ? किसी को कुछ पूछना है सो यू कैन आस्क. ओके, नो क्वेश्चन इज देयर, लेट्स मूव अहेड. व्हाट डिड द कांग्रेस डू? द स्टेप्स टेकन बाय कांग्रेस मीटिंग इन 1905. ओके, दे स्टार्टेड कंडेमनिंग द पार्टीशन ऑफ बंगाल एंड रिएक्शनरी पॉलिसीज ऑफ लॉर्ड कर्जन. दे सपोर्टेड द एंटी पार्टीशन एंड द स्वदेशी मूवमेंट ऑफ बंगाल. After 1905, the extremist acquired a dominant influence over the Swadeshi movement in Bengal. Okay, as you know that like just by the petition and just by some constitutional measures, something like the partition of Bengal can't be reversed. So that's why the extremist ideology was pretty much liked by the people in Bengal. Okay, so Lal Bal Pal and Ghosh, okay, their ideologies were getting dominant in this particular Swadeshi movement. Okay, so देवर बाल लाल पाल एंड घोष, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, औरविंदो घोष एंड विपिन चंद्र पाल. ओके, विपिन चंद्र पाल, हेयर यू कैन सी दिस वॉज लाइक पाल. वॉट वर द फॉर्म्स ऑफ बॉयकॉट? लाइक बॉयकॉटिंग द फॉरेन गुड्स, ओके, कॉल फॉर पैसिव रेजिस्टेंस, ओके, बॉयकॉट ऑफ द गवर्नमेंट स्कूल्स एंड कॉलेजेस, गवर्नमेंट सर्विसेज, कोर्ट्स, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स, म्यूनिसिपालिटीज एंड गवर्नमेंट टाइटल्स व्हाटसोएवर इज गिवन बाय द ब्रिटिश इंडिया टू यू, यू शुड बॉयकॉट इट. ओके, एंड वॉट एक्सट्रीमिस्ट ट्राइड? ओके, दे ट्राइड टू ट्रांसफॉर्म द मूवमेंट इन टू अ मास स्ट्रगल एंड गेव स्लोगन ऑफ इंडियाज फ्रीडम फ्रॉम इंडिपेंडेंट फ्रॉम लाइक फ्रीडम एंड इंडिपेंडेंस फ्रॉम द फॉरन रूल, कि आजादी हम लेके रहेंगे. एंड सिमिलरली लाइक बाल गंगाधर तिलक गेव द वेरी ब्यूटिफुल फेमस स्लोगन, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेके रहूंगा. ओके, स्वराज इज माई बर्थ राइट. वॉट वॉज द टेक्निक अडॉप्टेड बाय द न्यू लीडर्स दैट वर एक्सट्रीमिस्ट एंड वॉट वॉज देयर आउटकम्स? ओके, सो हेयर यू कैन सी द फ्रेश आइडियाज एट थियोरटिकल प्रोपेगेंडा एंड प्रोग्राम लेवल्स. ओके, दे वर प्रोवाइडिंग इट. बॉयकॉटिंग ऑफ फॉरन गुड्स, बी अ स्वदेशी, बाय स्वदेशी, ओके, बिकॉज स्वराज इज अवर बर्थ राइट. Then what goods were included in this boycott? Foreign cloths, foreign made salt, sugar. Okay, so instead of any other salt you have to use Tata Namak, Desh Ka Namak. Okay, Atul, this was basically a boycott, no violence at all. It was just the violence against the foreign made goods. ठीक है, goods के against violence हो रही है. ठीक है, goods बनाने वालों के against नहीं. ठीक है, देन रिफ्यूजल बाय प्रीस्ट टू रिचुअलाइज द मैरिजेस इन्वॉल्विंग एक्सचेंज ऑफ फॉरन गुड्स. जैसे अगर आपने दहेज में मान लो रेमंड का सूट मांगा है, ठीक है, तो आपकी शादी कराने से पंडित मना कर देगा. ऐसी चीजें हो रही थी, गेटिंग इट? और लाइक यू आर टेकिंग इन यू कैन से दहेज लाइक फोर्ड की गाड़ी और समथिंग लाइक दैट, व्हाट्स एवर इज फॉरनर इन नेचर. ओके, फॉरन गुड्स आर देयर इफ इट इज देयर इन योर मैरिज. ओके, योर मैरिज will be like all the rituals will be refused by the pandits or you can say the dharm gurus. Okay, Atul is asking, so there were no revolutionaries at that time? It depends upon what do you mean by revolutionaries. Okay, I told you Bal Lal Pal, okay, and Aurobindo Ghosh, they were also revolutionaries. Okay, then Surendranath Banerjee, Vyomesh Chandra Banerjee, Gopal Krishna Gokhale, they were also revolutionaries. You are talking about what our government describes as revolutionary terrorists like Khudiram Bose, Bhagat Singh and all. Okay, so no, that time they were not pretty much in action. I will be taking a different lesson on them, don't worry about it. Unke baare mein aayega, Swadeshi movement chal raha hai. Theek hai,
Then refusal of washerman to wash foreign clothes. So here you can see washermen are shouting that jeans नहीं धोएंगे सिर्फ धोती wash करेंगे ठीक है. Then what were the other ideas or you can say other methods which were adopted by them? Public meetings and processions, and like they started gathering the core of volunteers or you can say samiti. Okay. Foreign goods. Do they mean all the countries? They mean all the European countries. ठीक है. अब उस टाइम पाकिस्तान अपना ही था, बांग्लादेश अपना ही था, म्यांमार अपना था, ठीक है, नेपाल भूटान भी अपने ही से ही थे, ठीक है, तो और क्या फॉरेन गुड्स होगा, यूरोपियन ही होगा. ठीक है. आदित्य बिरला इज आस्किंग व्हाट डज द थर्ड पॉइंट मीन. थर्ड पॉइंट तुम्हारे स्कूल में ऐसा होता है ना कि कभी कोई एनसीसी वेनसीसी होता है, ठीक है, या जब भी स्कूल में कोई भी इस तरह का प्रोग्राम होता है कि पेड़ लगाने हैं, ठीक है, वृक्षारोपण हो रहा है, तो एनसीसी वाले खुद वॉलंटियर बन के जाते हैं ना, तो ऐसे ही जब भी कोई इस तरह का प्रोग्राम होता था तो ये लोग ऐसे मतलब वॉलंटियर्स इकट्ठा करते थे. ठीक है. सो इट्स लाइक दैट. आकाश गेव अ वेरी गुड क्वेश्चन. डिड द ब्रिटिशर्स इवन अलाउ अदर कंट्रीज टू ट्रेड विद इंडिया? व्हाट अबाउट द पोर्टुगीज? व्हाट अबाउट द फ्रेंच विच हु वर स्टिल एक्टिव एट पॉन्डिचेरी एंड गोवा? दे वर ऑल्सो अ पार्ट ऑफ इंडिया, इजंट इट? इफ यू आर टॉकिंग अबाउट इंडिया एज अ होल, ओके, so there were different different european powers which were existing on like minuscule portion of india, not as huge as the britishers, but still they were there. Okay, so like how were these samitis? Like swadesh bandhav samiti of ashwini kumar datta, he later on transformed into a revolutionary terrorist. Okay, here you can see ashwini kumar datta, swadesh bandhav samiti. Okay, then they started doing magic lantern lectures. You know about kaleidoscope, ठीक है, वो बचपन में आप लोगों ने देखा होगा अगर गांव गांव में गए हो तो, कैंडल लाइट शोज वगैरह होते हैं या वो पपेट शो टाइप होते हैं, ठीक है, तो उसी तरह से इस तरह के शोज होते थे. इफ यू वॉन्ट टू सी इट लाइक वेरी प्रॉपरली, सो जस्ट गो टू यूट्यूब. ठीक है, यूट्यूब पे द लेजेंड ऑफ भगत सिंह मूवी का एक गाना है, देश मेरे मेरी जान है तू. ठीक है, दैट्स अ ब्यूटिफुल सॉन्ग. और उस गाने में जो भी दिखाया दैट इज नथिंग बट दिस मैजिक लैंटर्न लेक्चर्स ओनली. ठीक है, देन दे स्टार्टेड डूइंग द स्वदेशी सॉन्ग्स. देर वॉज अ सॉन्ग विच वॉज देयर इन द नॉवल ऑफ लाइक इन द नॉवल आनंद मठ ऑफ बंकिम चंद चट्टोपाध्याय. ओके, आनंद मठ, उसमें एक गाना था बंदे मातरम. ठीक है, सो बंदे मातरम बिकेम द एंथम सॉन्ग ऑफ द स्वदेशी मूवमेंट एंड पीपल स्टार्टेड फीलिंग कनेक्टेड by singing that particular song. Okay, physical and moral training of their members, they started doing social work, doing famine and epidemics. Okay, and they used to train them in Swadeshi craft and arbitration courts. Like as I told you that people were boycotting everything which was foreigner in nature. Okay, so that's why they were boycotting the police and other services as well. So in case of any conflict, they started using the arbitration courts so that they can settle up their matters. Okay. yeah, you are absolutely correct. Arbitration court ये होती है आदित्य, जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो तुम्हारी और वैदेश की लड़ाई हो गई. ठीक है, तुमने वैदेश का दांत तोड़ दिया, वैदेश ने तुम्हारा हाथ तोड़ दिया. ठीक है, अब नाउ यू बोथ वॉन्ट टू गो टू द पुलिस बट योर फादर एंड वैदेश फादर सेज दैट नो यू शुड गो टू सूरज सर. ठीक है, ही विल सेटल अप द केस. ठीक है, तो तुम लोग मेरे पास आते हो, मैं तुम दोनों को की काउंसलिंग करता हूँ. So that is something like arbitration court. ठीक है, कि instead of going into the formal thing, ठीक है, you should settle down entire matter informally. Basically गांव में आज भी यही होता है. ठीक है, पुलिस अपने केसेस बचाने के लिए, ठीक है, और अपना रेवेन्यू बचाने के लिए, इन्वेस्टिगेशन वगैरह सब से बचने के लिए आर्बिटरी मतलब एक रोल अदा करती है. ठीक है, या इट्स लाइक अ सेटलमेंट. एंड बेसिकली किसी ने पूछा था बंदे, ठीक है, तो बंदे का मतलब यही है. बंगाली में वी नहीं होता, बंगाली में बी होता है. ठीक है, सो इफ योर नेम इज विशाल, ओके, इट विल बी रेड एस विशाल इन बंगाली. सो सिमिलरली लाइक वैशाली विल बी वैशाली. ओके, सो सिमिलरली वंदे बिकम्स बंदे इन बंगाली. ओके, या लाइक ही इज बैदीश. So as I told you, and once again, like imaginative use of traditional popular festivals and melas started. Okay, like Tilak started Ganpati and Shivaji festival in Maharashtra. Okay, they are still like this symbol of power and you can say celebration in
महाराष्ट्र ओके, गणपति बप्पा मोरिया एंड जय शिवाजी ओके, इट वॉज कैंपेन बाय तिलक, थिएटर फॉर्म्स वर यूज फॉर दिस ओके, एंड एम्फेसिस वॉज गिवन टू सेल्फ रिलायंस और आत्मशक्ति. सो हियर यू कैन सी गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, ही स्टार्टेड यूजिंग दिस आत्मशक्ति, द इनर स्ट्रेंथ, टू इज स्टूडेंट्स एट शांति निकेतन. यू नो दैट ही स्टार्टेड, यू कैन से, अ लर्निंग सेंटर नियर बाय कोलकाता कॉल्ड एज शांति निकेतन ओके. सो देयर दे गेव एम्फेसिस ऑन सेल्फ रिलायंस एंड आत्मशक्ति. सो रीअसर्शन ऑफ द नेशनल इंटीग्रिटी, ऑनर एंड कॉन्फिडेंस, एंड सोशल एंड इकोनॉमिक रीजनरेशन ऑफ द विलेजेस. सो बेसिकली दे वर डूइंग सोशल रिफॉर्म्स इन अ स्मॉल स्केल, सो दैट कलेक्टिवली दोज स्मॉल स्केल विल टर्न कैन टर्न इन टू अ लार्ज स्केल इन द नियर फ्यूचर. गॉट दैट? देन प्रोग्राम फॉर स्वदेशी और नेशनल एजुकेशन. एज आई टोल्ड यू दैट स्कूल कॉलेज छोड़ दिए गए थे, जैसे अभी आप लोगों ने स्कूल कॉलेज छोड़ दिया, तो ऐसी कंडीशन में कौन आपको पढ़ा रहा है? सो आई केम अप विथ एन आइडिया ऑफ टीचिंग यू ऑनलाइन. ठीक है, तो सिमिलरली उस टाइम ऑनलाइन तो था नहीं, तो अब क्या किया गया? औरबिंदो आए, ही ओपन्ड अप बंगाल नेशनल कॉलेज. सो हेयर यू कैन सी दैट ही इज शाउटिंग दैट आई एस्टेब्लिश द कॉलेज. देन बंगाल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी वॉज एस्टेब्लिश बाय द स्वदेशी लीडर्स ओके. देन नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन वॉज सेटअप टू ऑर्गेनाइज अ सिस्टम ऑफ एजुकेशन, लिटररी, साइंटिफिक एंड टेक्निकल ऑन नेशनल लाइन्स एंड अंडर नेशनल कंट्रोल्स. नो ब्रिटिश इंटरफेरेंस वॉज देयर इन द नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन. इट वॉज स्टार्टेड ड्यूरिंग दैट टाइम ओके. देन स्वदेशी और इंडिजीनियस एंटरप्राइजेस वर प्रमोटेड ओके. एस्टैब्लिशमेंट ऑफ स्वदेशी टेक्सटाइल मिल्स, सोप एंड मैच फैक्ट्रीज बाय बंगाल केमिकल्स ओके. देन बैंक्स एंड इंश्योरेंस कंपनीज व्हाट्स एवर वर लाइक स्वदेशी इन नेचर ओके, दे वर प्रमोटेड. टेनरीज एंड शॉप्स विच वर लाइक स्वदेशी इन नेचर, दे वर प्रमोटेड ओके. देन कमिंग टू द इम्पैक्ट इन कल्चरल स्फेयर, सो इंस्पिरेशनल सॉन्ग्स रिटन बाय रविंद्रनाथ टैगोर, रजनीकांत सेन एंड दुजेंद्र लाल ओके, इट दे वर लाइक वेरी मच प्रमोटेड. रविंद्र संगीत ओके, इफ यू रीड रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर रोट टू टाइप्स ऑफ सॉन्ग्स, वन इज कॉल्ड एज रविंद्र संगीत एंड वन इज कॉल्ड एज श्यामा संगीत. श्यामा संगीत इज बेसिकली डिवोशनल सॉन्ग्स ऑन द डिवोशन ऑफ गॉडेस काली ओके. एंड रविंद्र संगीत इज बेसिकली इज नेशनलिस्ट सॉन्ग्स एंड इज सॉन्ग्स विच डेपिक्ट्स द ब्यूटी ऑफ नेचर. सो इन रविंद्र संगीत इट सेल्फ ही रोड जनगण मन ओके, भारत भाग्य विधाता टाइप सॉन्ग एंड अमार सोनार बांग्ला विच इज बेसिकली द नेशनल एंथम ऑफ बांग्लादेश ओके. एंड एकला चलो रे चित्तो जेटा भय शून्नो ओके, लाइक यू हैव रेड दिस पोएम, चित्तो जेटा भय शून्नो, इट इज कॉल्ड एज वेयर द माइंड इज विदाउट फियर. ये आप लोगों ने इंग्लिश में पढ़ी होगी ओके. सो पेंटिंग लाइक अबिंद्रनाथ टैगोर वॉज देयर ओके, ही मेड दिस पेंटिंग भारत माता ओके, इट इज देयर इन योर हिस्ट्री बुक ओके. अभिषेक इज आस्किंग टैगोर वॉज एन एक्सट्रीमिस्ट. नो, टैगोर वॉज नॉट एन एक्सट्रीमिस्ट. लुक एट टैगोर यार, ही वॉज अ मैन ऑफ, यू कैन से ही वॉज एन आर्टिस्ट काइंड ऑफ मैन. ठीक है, आर्टिस्ट कभी एक्सट्रीमिस्ट हो ही नहीं सकते. देन आदित्य बिरला सेइंग ही सर इट सीम्स दैट ही नेवर रोड जनगण मन फॉर इंडिया. यस, ही नेवर डिड दैट, ही रोड दैट फॉर जॉर्ज फिफ्थ. ही रोड जनगण मन टू प्रमोट द कॉरोनेशन ऑफ जॉर्ज फिफ्थ इन 1911 ओके. देन नंदलाल बोस, ही वॉज वंस अगेन अ पेंटर एट शांति निकेतन ओनली. एंड नंदलाल बोस यू शुड रिमेंबर बिकॉज द फर्स्ट ड्राफ्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ओके, फर्स्ट ड्राफ्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन विच केम अप इन 26 जनवरी 1950, इट वॉज पेंटेड बाय आचार्य नंदलाल बोस ओनली ओके. सो ही ब्रोक द डोमिनेशन ऑफ विक्टोरियन नेचुरलिज्म ओवर द इंडियन आर्ट. एंड हेयर यू कैन सी ही स्टार्टेड रिवाइविंग द ओल्ड इंडियन ट्रेडिशनल आर्ट ओनली ओके. देन इफ यू टॉक अबाउट साइंस, देन जगदीश चंद्र बोस, जे सी बोस ओके, द बॉटनिस्ट ओके, ही एस्टैब्लिश द इंडियन साइंस कांग्रेस ओके, इट इज स्टिल देयर. Sriharsha is saying Tagore wrote the anthem during the visit of King George V. Then why it was made the anthem, not Vande Mataram? अरे वंदे मातरम ही था, वंदे मातरम ही था तुम्हारा उस टाइम का. टैगोर के बाकी गाने मैंने बोला ना, अमार सोनार बांग्ला, ठीक है, वो एंथम था. यू आर गेटिंग कंफ्यूज.
Okay, Jagdish Chandra Bose wrote Indian Science, like he established Indian Science Congress. Okay, then Prafull Chandra Ray, okay, he was an Indian chemist, okay, and he established Bengal Chemicals. Then mass participation was there in the Swadeshi movement, like students were there, women were there, Muslims were there, okay, and I mean, why it is not the current anthem? Just like that. Like in the Constituent Assembly, okay, there is a show on Rajya Sabha TV, okay. Despite its anchor is Swara Bhaskar, you can still see it, okay, because it's good. So the name of the show is Samvidhan. Okay, and it's having 10 episodes only of like 50 minutes each. So you can see, and you can see each and every topic, okay. So, जैसे हमारे मॉडर्न टाइम्स में हमारा देश कैसे बना, कैसे उसका कॉन्स्टिट्यूशन बना और कैसे क्या क्या डिस्कशन हुआ, यू कैन सी ओवर दैट. ठीक है, जैसे नेशनल एंथम को सिलेक्ट करने के लिए भी एक कमेटी बनी थी, तब बातें चल रही थी कि किसको बनाना चाहिए किसको नहीं बनाना चाहिए. ओके, या बेसिकली लाइक आई सॉ दैट वे बिफोर व्हेन स्वरा भास्कर बिकेम फेमस फॉर हर डीड्स लाइक दीज डेज. ठीक है, उससे पहले जब स्वरा भास्कर वॉज अ न्यूट्रल वन, ओके, दैट टाइम आई सॉ दैट फॉर्चुनेटली. ठीक है, आई वॉज फॉर्चुनेट एनफ टू बी बॉर्न दैट टाइम. ठीक है, वेन शी वॉज नॉट एट ऑल एक्सट्रीमिस्ट लेफ्टिस्ट. इट इज नॉट लाइक इट इज नॉट गिवन एनी वेयर इन अवर कॉन्स्टिट्यूशन दैट जनगणमन इज अवर नेशनल एंथम. ओके, इट वॉज बाय अ रेजोल्यूशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली दैट जनगणमन इज अवर नेशनल एंथम. ऑल राइट, सो बेसिकली द सोशल बेस वॉज एक्सपेंडेड ड्यूरिंग द स्वदेशी मूवमेंट. सेक्शंस ऑफ जमींदार एंड लोअर मिडिल क्लासेज, ओके, दे वर ऑल इंक्लूडेड इन इट. मुस्लिम्स, वुमेन, स्टूडेंट्स, दे ऑल वर देयर. सो इफ यू टॉक अबाउट द ऑल इंडिया एस्पेक्ट्स, येस, इट वॉज देयर. ओके, बंगाल्स यूनिटी एजिटेशन वर ऑर्गेनाइज इन मेनी पार्ट ऑफ द कंट्री, बट नॉट दैट मच बिकॉज इट क्रिएटेड द कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द आइडियोलॉजीज ऑफ एक्सट्रीमिस्ट एंड द मॉडरेट्स. ठीक है, मतलब ऑल इंडिया लेवल पे था, बट जिस लेवल पे होना चाहिए उतना नहीं था. ठीक है, एंड टिल 1908 दिस मूवमेंट कंटिन्यूड, बट इट वॉज ओवर बाय इट्स एंड. ओके, एंड ड्यू टू आइडियोलॉजिकल एंड मेथोडोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट, सम इवेंट्स टुक प्लेस. ओके, एंड दैट रिजल्टेड इन टू द स्प्लिट ऑफ कांग्रेस एट सूरत सेशन इन 1907. गॉट दैट? सो अब इन बिटवीन क्या हुआ? ठीक है, ये मोमेंट हुआ और ये खत्म हो गया. ठीक है, और सूरत स्प्लिट हुई, लेकिन इसके बीच में क्या क्या हुआ वो हम लोग जानेंगे. ठीक है, बट उससे पहले अगर किसी को कोई क्वेश्चन है तो अभी पूछ सकते हो. एनी क्वेश्चन टिल नाउ अबाउट द स्वदेशी मूवमेंट या कांग्रेस रीयूनाइटेड लेटर ऑन? एनी पेशेंट आई और उसने रीयूनियन करवाया था? नो डाउट्स अबाउट इट. लाइक द वे स्वरा भास्कर रीयूनाइटेड कन्हैया कुमार एंड कुणाल कामरा ना, सिमिलरली एनी बेसेंट केम एंड शी रीयूनाइटेड बाल गंगाधर तिलक एंड गोपाल कृष्ण गोखले. ओके, अनाद्यस इज आस्किंग, सर आर वी सपोज टू रिमेंबर एवरी फेस ऑफ द फ्रीडम फाइटर्स? नो, यू आर एक्सपेक्टेड टू रिमेंबर द फेस व्हाट्स एवर इज गिवन इन द के एस ई बी बुक्स, ओके, एंड इन द एन सी आर टी बुक फॉर स्टेज टू. अगर स्टेज वन क्लियर करने को श्योर हो, ठीक है, आई थिंक दैट यू विल, बट अगर तुम लोग श्योर नहीं हो तो मत देखना. पहले के एस ई बी वाले देखो, फिर एन सी आर टी वाले देखो स्टेज टू के लिए. दैट्स इट. हाउ डिड द स्वदेशी मूवमेंट स्प्रेडेड थ्रू आउट इंडिया? देर वॉज नो प्रेस फ्रीडम, राइट? अभिषेक, वेरी गुड क्वेश्चन. ओके, नाउ इन योर क्लास, ओके, इन योर क्लासेज एट एलन और इन योर क्लासेज एट योर स्कूल, यू आर लाइक बंकिंग इज नॉट अलाउड. ओके, बंकिंग लीगल है नहीं, तो क्या आप लोग कभी बंक नहीं करते हो? यू डू और यू डोंट? इफ यू डोंट देन वेल एंड गुड, बट इफ यू डू, सो दैट्स द वे टू स्प्रेड इट. गॉट इट? सो इन बिटवीन वॉट हैपन्ड? ऑन डिसम्बर 1905 देर वॉज अ कांग्रेस सेशन एट बनारस. सो हियर यू कैन सी बनारस. ओके, सो मॉडरेट एंड एक्सट्रीमिस्ट डिफरेंसेज वॉज प्रेटी मच सीन ओवर देयर. ओके, टू इशूज वर देयर. फर्स्ट वॉज वॉट विल बी द मेथड ऑफ प्रोटेस्ट एंड हु विल बी द प्रेसिडेंट ऑफ दिस
session. Okay, so there was a conflict. Okay, so here you can see Tilak is saying, "All India spread karo andolan ko." He wanted to extend the boycott and Swadeshi movement to the regions outside Bengal. Okay. And he wanted to include all form of associations like government service officials, law courts, legislative councils, etc. Okay. So here you can see that this grand old man of India, Dada Bhai Navroji, is saying that nahi pehle focus on Bengal. No, he was not in the favor of extending the movement beyond Bengal. Okay. Then he totally opposed the boycott of council and a similar association. He totally opposed the boycott of government services. Okay. Second issue was who will be the president. Okay. So here you can see that hamare mein se koi president banega, that was the demand of the extremists. So here you can see that Dada Bhai Navroji is saying kya baat, aapko lagta hum banne denge. Okay. So any compromise? So relatively mild resolution condemning the partition of Bengal was passed, okay, and supporting the Swadeshi movement and boycott program in Bengal was passed, okay. Now the question was whom to make the president, either Tilak or Dada Bhai Navroji, okay. So he said there was a teen patti going on between Tilak and Dada Bhai Navroji, okay. So teen patti jab khelte hain to sabse bada kya hota hai, ikka, okay, or you can say the club. क्लब ही बोलते हैं शायद, ठीक है. सो ही थ्रू दैट क्लब, ओके. सो ही प्रेसाइडेड, ओके, द बनारस कांग्रेस. सो हु इज ही Yeah, absolutely true, Venkat. He was Gopal Krishna Gokhale, not Gomble, it was Gokhale. And I saw there was a message that, we all are very sincere, really. Okay, fine, that's good. So, G.K. Gokhale or Gopal Krishna Gokhale was made the president of the Banaras Congress, okay. Dada Bhai Navroji ne kya kiya? Ki matlab, he shot two targets with one arrow, okay. Now coming to December 1906, Calcutta session. Okay. So here you can see Tilak is very much infuriated and he is saying, "Dekh lenge agle saal." Okay. So now it was there in Calcutta. So now again the same issue, a president hamara hoga. He wanted either Tilak or Lala Lajpat Rai as the president. Okay. The extremist wanted that. So here you can see Surendranath Banerjee. Okay, so he's saying that chalo mere shahar mein hai, theek hai, abhi time hai president banne ke liye, so let's have some Rasogulla and something like that, theek hai. So then in between he proposed the name of Dada Bhai Navroji, okay, and Dada Bhai Navroji came I am the grand old man of India. Okay, so solution, Dada Bhai Navroji was presided over the meet. Okay, so Dada Bhai Navroji ko bana diya gaya president. Okay, so what was the resolution at Calcutta session? The first goal of Indian National Congress was defined as Swarajya or self-government, it was there in United Kingdom or the other colonies in the United States of America. Okay, and then as I told you that Dada Bhai Navroji became the president, so Tilak is saying that resolution to ab hamara pass karo at least. So they were doing that. Swadeshi boycott and national education were the agenda. Okay. And it was the victory for the extremist way of action. So they gave a call for wide and passive resistance and boycott. And they thought that the people have been aroused and the battle for freedom has begun. But they were misleading. Okay. Unko pata hi nahi tha ki Indians itni jaldi to koi harkat karne wale hai hi nahi. Varna Anna Hazare ne jitni beautifully anti-corruption movement start kiya tha, ab tak sara black money aa jana chahiye tha. Theek hai? आए आपके अकाउंट में 15 लाख रुपए? नहीं आए ना, क्यों नहीं आए? बिकॉज इन इंडिया वी आर ऑलवेज इन स्लीप. ठीक है, सो वेयर शुड द नेक्स्ट सेशन टुक प्लेस? ओके, सो हियर यू कैन सी दैट तिलक इज सेइंग नागपुर में करो सेशन और प्रेसिडेंट भी हमारा होगा. ठीक है, एक्सट्रीमिस्ट वॉन्टेड द 1907 टू बी हेल्ड एट नागपुर बिकॉज एट महाराष्ट्र तिलक हैज अ वेरी गुड होल्ड एट पॉलिटिक्स. ओके, so here you can see Surendranath Banerjee saying, "Ha ha, good joke," लेकिन नहीं हो सकता. Okay, moderates wanted the session to be in Surat,
Okay, in order to exclude Tilak from the presidency, both the side adopted rigid positions, leaving no room for compromise. Okay, under this situation सूरत में हुआ, ठीक है? इसीलिए you remember सूरत split, ठीक है? इसीलिए सूरत में स्प्लिट हो गई, ठीक है? या आकाश यू आर एब्सोल्यूटली ट्रू, लाइक द आरसीबी फैन ओनली, देख लेंगे अगले साल. ओके, सो हियर यू कैन सी दैट सुरेंद्रनाथ बनर्जी सेइंग ये आवर प्रेसिडेंट. ओके, सो ही वाज द प्रेसिडेंट. ओके, एक्सट्रीमिस्ट इलेक्टेड राज बिहारी घोष एज द प्रेसिडेंट ऑफ सूरत सेशन. ओके, नाउ तिलक इज सेइंग अब ऐसे नहीं चलेगा. सो हियर यू कैन सी, पीछे देखा कुछ? ये देखो, ये कोई चीज तिलक ने बोला कि अब ऐसे नहीं चलेगा, और कोई चीज फेंकी. ये दिखी किसी को? देखो ये आई उड़ते हुए, जो पॉलिटिक्स में अक्सर आती है, ठीक है? तो व्हाट हैपेंड, शू वॉज थ्रोन ऑन द स्टेज पासिंग बाय राज बिहारी घोष एंड सुरेंद्रनाथ बनर्जी. मतलब जो हम लोग करते हैं ना, चप्पलें टेबल, मतलब जूते वूते सब फेंक वेंक के मारे उनको, ठीक है? इंक विंक फेंक के मारी, ठीक है? एंड सेशन वॉज मार्ड विथ वायलेंस विथ अब्यूज थ्रोन ऑन ईच अदर. मतलब इन्होंने वही हरकत कर दी जो आप लोग जब किसी स्पोर्ट्स वगैरह के टूर पे जाते हो तो हार के जैसे केवी वाले बच्चे रिएक्ट करते हैं ना, तो वैसे इन्होंने किया था, ठीक है? एंड कांग्रेस वॉज ब्रोकन अप इंटू टू पीसेस, सूरत स्प्लिट हैपेंड. वॉट नेक्स्ट, एक्सट्रीमिस्ट वर थ्रोन आउट ऑफ द पार्टी. ओके, द गवर्नमेंट लॉन्च मैसिव अटैक ऑन द एक्सट्रीमिस्ट, मॉडरेट्स वर लेफ्ट विथ नो पॉपुलर सपोर्ट और नो पॉपुलर बेस. सो तीनों तरफ से मतलब काम जो है वो हो गया था, ठीक है? एक्सट्रीमिस्ट वर थ्रोन आउट ऑफ द पार्टी, तो एक्सट्रीमिस्ट अपना एक अलग फैक्शन बना लिया था. गवर्नमेंट को मॉडरेट्स का सपोर्ट मिल गया था, ठीक है? गवर्नमेंट ने कहा कि चलो मॉडरेट्स को थोड़ा बहुत लॉलीपॉप देके शांत कर देंगे, ठीक है? एंड गवर्नमेंट हैड अ मैसिव अटैक ऑन द एक्सट्रीमिस्ट, एक्सट्रीमिस्ट को पकड़ पकड़ के, अरविंदो को पकड़ के डाल दिया आपके जेल में, ठीक है? लाला लाजपत राय को पकड़ के डाल दिया जेल में, बाल गंगाधर तिलक को पकड़ के डाल दिया जेल में, और मॉडरेट्स जो बचे खुचे थे उनके पास पॉपुलर सपोर्ट या पॉपुलर मतलब जो पब्लिक का सपोर्ट था वो नहीं रह गया था, ठीक है? अतुल इज सेइंग व्हाई यू आर सो बायस्ड अगेंस्ट केवी, बिकॉज आई एम अ केवी प्रोडक्ट, ठीक है? मैं केवी में पढ़ा हूं इसलिए. देन व्हाट वाज द रीजन ऑफ द फेलियर ऑफ द मोमेंट. ओके, सीवियर गवर्नमेंट रिप्रेशन, द मोमेंट फेल्ड टू क्रिएट एन इफेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन और अ पार्टी स्ट्रक्चर, एंड इट रेंडर्ड लीडरलेस विथ मोस्ट ऑफ द लीडर्स इधर अरेस्टेड और डिपोर्टेड बाय 1908, ठीक है? जैसे राइट नाउ व्हाट इज हैपनिंग इन मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस, ओके, इन मोस्ट ऑफ द स्कूल्स, दैट दे कांट डिसाइड हाउ टू टीच द स्टूडेंट्स, इंस्टेड ऑफ स्टार्टिंग टीचिंग द स्टूडेंट्स, ओके, दे आर स्टिल डिस्कसिंग अबाउट द मेथोडोलॉजी टू बी अडॉप्टेड ऑन हाउ टू टीच, ओके, एंड द टाइम इज गोइंग ऑन. सो सिमिलर ब्लंडर वॉज डन बाय कांग्रेस ड्यूरिंग द स्वदेशी मूवमेंट, एंड द टाइम वेन वी कुड हैव बीन इंडिपेंडेंट, ओके, वी मिस दैट अपॉर्चुनिटी. ओके, देन इंटरनल स्क्वैबल्स बिटवीन द लीडर्स वॉज मैग्निफाइड बाय द सूरत स्प्लिट, ओके, मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट, ओके, लीडरशिप क्राइसिस वॉज देयर. तो बाय 1908 सॉरी, तिलक वॉज इन जेल ड्यू टू सेडिशन चार्ज 124A ऑफ IPC. ओके, इसी चार्जेस के तहत कन्हैया कुमार, उमर खालिद, इनको भी जेल में डाला गया था, ठीक है? औरोबिंदो रिटायर्ड फ्रॉम एक्टिव पॉलिटिक्स एंड ही वेंट टूवर्ड स्पिरिचुअलिज्म एंड ही बिकेम अ स्पिरिचुअल लीडर, ओके, एंड ही स्टैब्लिश्ड अ प्लेस नियर पौंडी औरोविले, ठीक है? उसने एक आश्रम बनाया. ओके, लाला लाजपत राय वेंट टू यूके एंड यूएसए फॉर फर्दर स्टडी, वेयर ही रोट अ ब्यूटिफुल बुक कॉल्ड एज यंग इंडिया, विच इज स्टिल देयर. ओके, इफ यू वॉन्ट यू कैन रीड, इट इज अ ब्यूटिफुल बुक. एंड देन बिपिन चंद्र पाल, ओके, ही ऑल्सो डिड VRS, ओके, ही ऑल्सो क्विट, एंड दे डिंट नो हाउ टू ट्रैप द न्यू रिलीज एनर्जी ऑफ द मास एंड हाउ टू फाइंड द न्यू फॉर्म्स टू गिव एक्सप्रेशन टू द पॉपुलर रिसेंटमेंट. ओके, दे लार्जली रिमेन कन्फाइंड टू अपर क्लास एंड द मिडिल क्लास, नो लोअर क्लास बेस. सो दैट्स वाई लर्निंग फ्रॉम देयर मिस्टेक्स वॉट गांधी डिड वेन गांधी केम इन इंडिया, फर्स्टली ही वर्कड फॉर द पीजेंट्स एट चंपारण, ओके, देन फॉर द मिल वर्कर्स एट अहमदाबाद, सॉरी, ओके, मिल वर्कर्स. सो पीजेंट्स एंड मिल वर्कर्स हु वर द लाइक यू कैन से द लोअर क्लास, हु वर द लाइक लार्जेस्ट पोर्शन ऑफ द लोअर क्लास, ओके, गांधी मेड देम हिज सपोर्टर्स फॉर द फर्स्ट, ओके. अह
There is a question. Our school has decided less teaching, less spending money. Yes, absolutely. Atul, you are at KV, right? That's great. Okay. So excellent strategy, Champaran Satyagraha. Yeah, absolutely, Champaran Satyagraha. Okay. So basically, it was difficult to sustain a mass-based movement at a high pitch for too long. Okay. Non-cooperation movement and passive resistance remained mere ideas only. Okay. At that time. Now coming to the assessment of the Swadeshi movement, what were the positives? It was a turning point in modern Indian history. It was a leap forward as the students, women, and some sections of the urban and rural population participated. All forms and ideologies were there. Okay, be it lawyers, be it government servant, be it student, be it women. Okay, be it educated, be it uneducated, they were there, but not at that extent which was expected, and it was not confined to political action only, okay? It encompassed art, literature, science, and industry, as I told you, okay? Everything was there in this particular moment, okay? Like in the sphere of science, we saw that, okay, Bengal chemical factories were established, okay? Industries, okay, it was there. Yes, Sriharsha, it is like very good observation. Aurobindo, after spending some time at the, you can say, सेलुलर प्रिजन एट अंडमान एंड निकोबार, जाके कभी औरोबिंदो का सेल देखना, तो सेल को देख के उन्होंने यही कहा कि अब अगर सेटल भी होऊंगा तो ब्रिटिशर्स के रूल में नहीं, फ्रेंच रूल में. ठीक है. सो इट अंडरमाइंड द हेजिमनी ऑफ द सोशल आइडियाज एंड इंस्टीट्यूशंस. ओके. एंड नाउ कमिंग टू द negatives of this. Okay, most of the upper class and the middle class Muslims stayed away. Okay, Nawab Salimullah, okay, and Aga Khan, they established Muslim League in 1906. Muslim League बना दी थी. ठीक है. सो हेयर यू कैन सी मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट. वॉट वॉज द सोशल बेस ऑफ मॉडरेट्स? जमींदार एंड अर्बन पीपल. एक्सट्रीमिस्ट, रूरल एंड लोअर क्लास. वॉट वॉज इट आइडियोलॉजी? वेस्टर्न थॉट ऑफ लिबर्टी. ओके, देयर आइडियोलॉजी वॉज इंडियन कल्चर एंड सोसाइटी. सो हेयर यू कैन सी दैट इट वॉज बेसिकली नथिंग बट इट वॉज बेसिकली लाइक राहुल गांधी वर्सेज नरेंद्र मोदी. ओके. सो नाउ यू कैन इजिली क्लासीफाई दम. ओके. सो दे बिलीव इन द पॉइंट दैट ब्रिटिश आर हेयर फॉर इंडियाज गुड. दे स्टे लॉयल टुवर्ड्स द ब्रिटिश. ओके. दे रिजेक्टेड द ब्रिटिश थॉट ऑफ गुडनेस. ओके. They said that British crown was unworthy of claiming the Indian loyalty. All right. Hegemony basically means दादागिरी. ठीक है, like US hegemony right now. Got that? So basically, moderates demanded for constitutional reforms and extremists demanded for Swaraj. Okay. The method was three P's, like prayers, petitions, and passing resolutions. Okay, and their methods were extra constitutional, like boycott, passive resistance, etc. Okay, and what were the negatives of the extremists? Okay, their ideology and its functioning lacked consistency. They had different perceptions of their goal. Like Swaraj was not an objective term. Okay, it was pretty much subjective. Like, what do you mean by Swaraj? Swaraj doesn't mean that you should get independence and you should be enslaved by the blacks. Okay. How do you define Swaraj? It is very much personal in nature. So maybe Tilak Swaraj was different from Lala Lajpat Raya Swaraj, or maybe it was different for Aurobindo. Okay. So you cannot confine, like, Swaraj was not defined by anyone. So that was like different perception was there for their goals. Okay, Tilak meant some sort of self-government. Aurobindo meant that complete independence from the foreign rule. Okay, so this was like a difference in their own ideologies. Okay, so basically, yeah, the definition of Swaraj was vague. Okay, it was subjective. Okay, it varied from person to person, and basically they were revivalist and obscurist. Okay, undertones attached to their thoughts, like Tilak opposed the age of consent bill. Okay, and then they organized the Ganpati and Shivaji as a festival, as national festival, in which the Muslims stayed away. Like, now some of you will be asking that what is age of consent bill? Basically, it was like they were thinking of like making marriage year 14 years for girls, okay, and 18 years for
guys that time, boys. And Tilak opposed it. So this is the age of consent bill. So they organized basically Ganpati and Shivaji festival as national festival. So basically Muslim won't participate. Why? Because Muslim think that there is no God except Allah. Okay. And Ganpati and Shivaji were not their gods. Okay. So they were not, they were reluctant enough to worship them. As simple as that. They raised patriotism from the level of academic pastime to one of service and sacrifice for the country. This was pretty much like utopian concept. Okay. If I ask you that, are you ready to die for your country? Your answer will be no if you are logical enough. Isn't it? So now coming to few questions. Okay. Try to solve them. They are based on this particular lesson only. Okay. So which one of the following defines the extremist ideology during the early phase of the Indian freedom movement? A. Stimulating the production of indigenous articles by giving them preference over imported commodities. Obtaining self-government by aggressive means in place of petition and constitutional ways. Providing national education to the requirements of the countries. Organizing coup against the British Empire through military revolt. So basically you all are saying it's B. Alright. Sure. Let's see the answer. It's B only. So congratulations, you all are correct. You understood a bit what I tried to make you think. Now the second question is assertion reason. Okay. So assertion is the partition of Bengal in 1905 brought an end to the moderates' role in Indian freedom. Okay. Then reason is the Surat session of Indian National Congress separated the extremists from the moderates. Okay. So now both A and R are true. Okay. And R is the correct explanation. Both A and R are true, but R is not the correct explanation. A is true, R is false. A is false, R is true. You all know that after the partition of Bengal, okay, extremist, the moderates' role was not at all over in the Indian freedom movement. So this point is totally wrong. So whenever you get the assertion wrong, you got the answer. Got that? Sorry, this is something wrong here. Okay, the answer is not A. The answer is D. It's my typo. Okay. Now coming to the next question, the Indian Muslims in general were not attached to the extremist movement because of, so basically the influence of Sir Sayyid Ahmed Khan, anti-Muslim attitudes towards the extremist leader, indifference shown by the Muslim aspiration, extremist policy of harping on Hindu aspect. Try to solve it. Anadya, not 1805, 1905. This is a typical question. Try to solve it. Some are saying B, some are saying D. Try. Okay, some are saying B, some are saying D. The correct option is D. Okay, extremist policy on harping the Hindu aspect. Right now I told you, na, Ganpati festival and that Shivaji festival were celebrated. Okay, and they were promoting the idol worships. Okay, and that was not liked by the Muslims. Got that? Answer is not C. Answer is D. Now going to the next question. The Congress policy of prayer and petition ultimately come to an... No, they were not anti-Muslims. Not at all anti-Muslims. Like you can oppose something, but opposing something doesn't make you anti. Isn't it? I can oppose my government. Okay, I can still be loyal to the government. Opposing to government's one policy, okay, like some leader is unnecessarily spending the public money, so I can criticize him. That doesn't make me anti-national. It makes me a patriot only, that I am questioning, I am like knowing the rights. Like it is my right to question the authority of the government in such case when they are using my tax money recklessly, okay. Now the next question is the Congress policy of prayer and petition ultimately come to an end under the guidance of
अरविंदो घोष, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और महात्मा गांधी। कम ऑन, सम आर सेइंग सी, सम आर सेइंग बी, सम आर सेइंग, सारे बोल दो। ए बी सी डी कोई तो सही होगा। द करेक्ट ऑप्शन इज, हेयर इट इज, बाल गंगाधर तिलक। ओके, नाउ मूविंग अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। अगेन असर्शन रीजन, द बेसिक वीकनेस ऑफ द अर्ली नेशनलिस्ट मूवमेंट ले इन इट्स नैरो सोशल बेस। Then the reason is it fought for the narrow interest of the social groups which joined it. So assertion reason, you know the rules. Both A and R are true and R is the correct explanation. Both are true but R is not the correct explanation. A is true, R is false. A is false, R is true. People are saying C, A, C, A. So it the comments looks like CAA, that will trigger some leftist right now, isn't it? चलो अब CAC आ गया, ठीक है। CAB गनीमत है, नहीं आया वरना फिर ट्रिगर हो जाते कोई। द करेक्ट ऑप्शन इज सी। ओके, इट हैज अ नैरो सोशल बेस बट इट नेवर फॉट फॉर द like narrow interest of the social groups which joined it. So now coming to the next question is, with reference to the period of extremist nationalist movement in India, okay, sorry, it is repeated, with its spirit of Swadeshi, which one of the following statement is not true? Liaquat Hasan led the Muslim peasants of Bairsal in their agitation. In 1889, the scheme of national education was stimulated by Satish Chandra Mukherjee, okay. Bengal National Congress was founded in 1906 with Aurobindo as the principal. Tagore preached the cult of Atma Shakti, the main plank which was social, economic and regeneration of the villages. See, the question is which one of the following is not correct. Again and again I am giving you the hint, not correct. कौन सा नॉट करेक्ट है? नो पीपल आर कमिंग टू द करेक्ट वन। बी इज द करेक्ट ऑप्शन। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो थी या नेशनल एजुकेशन स्कीम जो थी वो 1889 में आई थी क्या? और सतीश चंद्र मुखर्जी लाए थे क्या? एक्सेप्ट दिस, एवरीथिंग इज करेक्ट। अरे देखो तो स्वदेशी मूवमेंट के ऊपर मैं चीजें पढ़ा रहा हूं तो ये उसमें 1889 कहां से आ गया? ठीक है, यू शुड थिंक अबाउट इट, थिंक लॉजिकली। आधे से ज्यादा क्वेश्चन आ तो आप लोग लॉजिक गलत होने की वजह से गलत करते हो। ओके, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अमर सोनार बांग्ला वॉज रिटन ड्यूरिंग द स्वदेशी मूवमेंट ऑफ इंडिया विच इंस्पायर्ड द लिबरेशन स्ट्रगल ऑफ बांग्लादेश एंड वॉज अडॉप्टेड एज द नेशनल एंथम ऑफ बांग्लादेश, हु रोट दैट? So absolutely true, Rabindranath Tagore did that. Okay. Now, who gave the systematic critique of the moderate politics of the Indian National Congress in series of article entitled as New Lamps for the Old? It is a bit typical question, but leave that. Like it was done by Aurobindo Ghosh only. You can write it as a new fact that series of article New Lamps for the Old, it was written by Aurobindo Ghosh. Okay. Partition of Bengal made by Curzon lasted until, so the things are, the options are World War I, okay, King George abrogated Curzon's Act at the Royal Darbar, Gandhi launched civil disobedience movement, partition of India in 1947. This is a good question, okay, you should like apply some logic. Atul came up with the right answer, it's B. Okay, when King George abrogated Curzon's Act at the Royal Darbar in 1911. Okay, now the question is this. So, four resolutions were passed at the famous Calcutta session of the Indian National Congress in 1906.
The question either retention or of rejection of these four resolution came the cause of the split in the of the Congress in the next Congress session held in Surat in 1907. So what was that? Annulment of partition of Bengal, boycott, national education, Swadeshi. So this was basically annulment of partition of Bengal. A is the correct option. Now coming to the next question, in context of the Indian freedom struggle, 16th October 1905 is well known for which of the following reason? You know very well, partition of Bengal took effect in that particular date. So that's it for today. Thank you for watching it. If you are having any questions, any queries till now, you can ask me, else it is ended. So today I think that you were not bored at all. Bored to nahi hue hoge. Vaidis is asking sir the last question you should explain. Haan ye wala na. Ye wala ki usse pehle wala. वैदिश अच्छा इसके पहले वाला ओके सो बेसिकली क्या था स्प्लिट जो हुई थी ठीक है वो ना बॉयकॉट की वजह से हुई थी ठीक है एक मिनट यार कहां गया एक मिनट सॉरी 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 स्प्लिट बेसिकली जो हुई थी वो इस वजह से हुई थी स्प्लिट बेसिकली एनुलमेंट की वजह से हुई थी ना बॉयकॉट की वजह से ना नेशनल एजुकेशन ना स्वदेशी इशू की वजह से इट वाज बेसिकली बिकॉज ऑफ द एनुलमेंट ऑफ पार्टीशन ऑफ बंगाल ठीक है दे वर कंफ्यूज अबाउट द लीडरशिप इजंट इट ओके ठीक है अब से केबीसी स्टाइल एमसीक्यूज बनाते हैं ऑल राइट सो टिल देन एंजॉय एंजॉय लर्निंग एंड at the end, as usual, I just want to say, study hard, practice hard, and have a nice day. Thank you for being here.